फिर से ब्रह्म मुहूर्त में अल्लाह अकबर के अजान होते हुए वास्तव में भारत अगर ज़िंदा है तो इसी अल्लाह अकबर की बदौलत। बाकी हमारे मठाधीश तो अभी बिस्तर तोड़ रहे हैं बहुत से। ब्रह्म मुहूर्त में हम लोग सुनते हुए, कोई अंतर नहीं है किसी भी जाति धर्म के उन देवताओं में। कल से तेज़ आवाज़ आती हुई देखिए। ऐसा नहीं है कि लेबर चौराहे पे आवाज़ नहीं आ रही होगी, लेकिन जब हम मुंह ढक के सोए होंगे तो कहाँ से आवाज़ आएगी? बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी। कल से तेज़ आवाज़। हम भी जय महाकाल कह देते, कम से कम आवाज़ आती चारों तरफ से तो लगता कि हाँ, सनातन परंपरा जीवित है बिल्कुल। योगी मोदी ने जो और 6 दिसंबर 1992 को जो बाबरी मस्जिद के विध्वंस के बाद 22 जनवरी को जो प्राण प्रतिष्ठा हुई श्री राम मंदिर की, रामलला स्थान पर बिठाए गए, वो वास्तव में एक सच्चाई